तो गाइस आज हम खेलने जा रहे हैं ग्लैनी 2 प्रैक्टिस मोड। स्पीड रन है गाइस, बहुत स्किप करेंगे प्रैक्टिस मोड। जल्दी खोल। लकी दे। भाई गाइस बहुत तगड़ा स्पीड रन हो रहा है। विस्टन गल्ला आता हूँ। इस लॉल को बंद कर दो। चलो चलो चलो। ओपन लिस्ट go here। What the hell? What the hell? How is that even possible? So guys, weapon की ढूंढो। Crowbar और check करो सारे। Gasoline. Today is going to be an easy day. चलो गाइस ये दोस्त खोल के देखते हैं। गैसोलीन तो वेपन की। चलो जाके खोल के निकालते हैं और उससे सिलेंडरीना बेबी के बच्चे को मारते हैं। चलो अब तो गए। मेरी स्टन गन की आम खोवा दी। गिलनेड हैंड गिलनेड हेलीकॉप्टर की बिल्कुल भी फायदा नहीं है। जल्दी चलो। सिक्योरिटी रूम में चलते हैं, खुला पड़ा है। मैं उसके बारे में तो भूल गया। चलो सिक्योरिटी रूम।
सिक्योरिटी रूम चलते हैं। स्पार्क प्लग मिल गया जाने से पहले, अच्छी बात है। अब बस हमें चाहिए बोट हैंडल और पैडलॉक की। पर जो सामान हमने यहाँ नीचे डाला था वो उठा लेता है। बोट की तो आखिरी में चाहिए होगी। कुछ तो गिरा है ऊपर, 2 चीजें गिरी है। स्टनगन, चलो उठाओ, चलो चलो चलो। यू बस एक चीज, 2 चीजें चाहिए अभी। चलो गैसोलीन डाल देते हैं। स्पार्क plug. I need a boat steering wheel. I need a padlock. डक्ट टेप का यूज मुझे पता नहीं। चलिए आज मैं ट्यूटोरियल देखा था, पहले मुझे नहीं पता था। शॉटगन, हैंड व्हील, जरूरत नहीं हैंड व्हील की। चलो शॉटगन मार के कटिंग प्लायर्स ही ढूंढते हैं। याद है हमें तो क्लोबार मिला था, हमने नीचे जो बॉक्स रखा होता है ग्राउंड में से नहीं खोला। चलो नीचे चलते हैं, नोस्फेरातु से मिलेंगे थोड़ी देर में। क्लच, ग्लास फ्यूज, कुछ नहीं मिल रहा। किलो बाली उठाने चलते हैं। अब चलो नीचे विद क्लचिंग। कितनी तगड़ी क्लच हो सकती थी, मिस कर दी मैंने। नीचे नीचे चलो, बोट को तोड़ने ग्लोबाल से। तो देख रहा था कि अगर तोड़ जाने दे तो क्या। कटिंग प्लायर्स यू भाई, जल्दी से जाके खाद के नोस्फेरातु से मिलेंगे। नोस्फेरातु, wait a second. अब ऊपर जाके नोस्फेरातु को खोलते, क्या पता तो हमें पैडलॉक की बोट स्टीयरिंग व्हील मिल जाए। चलो नोस्फेरातु भाई प्लीज, सेफ की, थैंक यू।
This is used in the second floor. B7. Padlock key. इसे खोल दो पहले. In case if we couldn't do it. प्लग लगा देते हैं अब और फिर पैडलॉक की से खोल देंगे. भाई गैस तो साइड में ही है. पैडलॉक की अब बस हमें बहुत स्टीयरिंग व्हील चाहिए. वेट, सेफ की कहाँ गिरा दी? खोल दिया सेफ. कहाँ पे देख सकते हैं? तो खोल रखा है. बहुत हो गया. वहाँ पीछे चले गए. इसे मार दिया. यहाँ पे तब भी आता हूँ. मेरी अटेंशन हैंड मेरी के पास ही जाती है. ये क्या अच्छा बैल है जो बचती रहती है. बहुत स्टीयरिंग व्हील कहाँ हो सकती है? ये बहुत मेरा पूरा घर चेक. कहाँ हुई ये बहुत वीड. बहुत स्टीयरिंग व्हील. ये बहुत स्टीयरिंग व्हील कहाँ होएगी? बहुत थोड़ा तू भाई बता नहीं. तीनों पीसेस ला के लगाए गाइस. Is that idea good? Will a miracle happen? Let's see. Sapnap. Sayonara. देखते क्या होगा पेंटिंग अगर हम कर देंगे. This is my first time completing the painting, so don't laugh. भाई चीज़ें उड़ा नहीं जाता हमारे कलेक्टर को भी. कैसा है हमारा कलेक्टर?
वैसे गाइस आप कमेंट में बताना कि ग्रैनी में हम किस से खेलते हैं भाई। अजीब क्वेश्चन है ये, उठा के बस पिक्चर पूरी करनी है। मैं कह लाऊंगी, मुझे नहीं करना। मिशन लोकेट शॉटगन। Imagine you are playing line. भाग लो आप। हाँ होएगी शॉटगन। गाइस वीडियो तो माइंड करके बताना मुझे कि कहाँ गिराया था मैंने। शॉटगन वो बात तो पता है, शॉटगन खेलना चाहता था मैं एक्चुअली। Is that it? उधर मैं ऊपर जा रहा हूँ मैं बॉक्स खोलने, तो मैंने गिरा दी होगी आई थिंक सो। वाला नहीं learn up the skills, then up here okay. ये क्या आ रहा है जब तो एक हो गया। This is hard.
आ जाऊंगा बस। डंग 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 डंग। हो गया। मिल गया बहुत स्टीयरिंग व्हील। ये क्या था भाई? That's a silly trap. But I don't know how to get it there. Blah. इससे आगे कैसे निकलूं? ये ट्रैप तो नीचे गिर रहा। वहाँ पे बहुत स्टीयरिंग व्हील रखा है आगे। गाइस ये क्या हुआ? हेलीकॉप्टर से कुछ मतलब नहीं, मुझे फिर भी ऊपर जाना पड़ रहा है जस्ट बिकॉज ऑफ अ स्टीयरिंग व्हील। ग्रैनी की गाड़ी तोड़ के उसका स्टीयरिंग व्हील ले आना चाहिए था साथ में। ग्लास फ्यूज, अब समझा मैं उसका यूज। फाइनली मुझे पता चल गया ग्लास फ्यूज का मतलब क्यों है वो गेम में अगर तो कोई ऐसी यूजलेस आइटम होता तो होता ही नहीं। पूरा जो मैंने किया है इतनी मेहनत से, क्या मैं कर पाऊंगा आगे का? लाइक एंड सब्सक्राइब करो अगर आपको लगता है मैं कर पाऊंगा। आगे चले जाते। ओह माय गॉड, भाई हेलीकॉप्टर स्केप कर सकता हूँ मैं चाहूँ तो, लेकिन मुझे करना नहीं यार। नेक्स्ट वीडियो गाइस, नेक्स्ट वीडियो। जल्दी जाके नीचे लगा के एस्केप करेंगे हम। आज की वीडियो में कितना मजा आया। I just need the boot key and this game will be all over. This is how time goes by. Spark plug. Start engine. भाई देख रहा है आँख मारो। तो गाइस आज के लिए टाइम मिलेगा अगली वीडियो में।